रिकॉर्डिंग लगी, ज़रा चेक करिए जी, लगी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, अब हम जा रहे हैं गुरुद्वारा की तरफ और अभी जो है बाबा गुरु नानक के 550वें सालगिरह के मौके पर जो फाइनल फायरवर्क होने जा रहा है उसकी रिकॉर्डिंग करने के साथ, और बड़ी मुश्किल से हमें इजाज़त मिली है यहाँ से, यकीन माने बहुत मुश्किल है। और मेरे ये दोस्त अली शान जिन्होंने मेरा साथ दिया है यहाँ पे, और इन्होंने कॉल करवाई है, तो यहाँ पे ज़रा 2 नंबर तरीके से परमिशन लेना पड़ती है और हमें फाइनली इजाज़त मिल गई है आगे जाने की, तो अब हम जा रहे हैं। थैंक यू, बाकी हम आपको आगे मिलते हैं। कुर्सी लगा लेना है ना। आजा मैक्स, कर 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 पालो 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 एक जगह पे खड़ा हो गया हंडी का यार बस। कैमरा अनफॉर्चुनेटली यार वहाँ से पहुँचने से पहले ही ना आतिशबाजी स्टार्ट हो गई है, तो मुझे अब कुछ चल के सांस भी देख लोगे आप, मेरा सुन रहे होंगे। चले कोई नहीं, हमारे इस दफ़ा आपको अल्ट्रा वाइड व्यू दिखा रहे हैं जिसमें हमारी ये मदीना मस्जिद और उसके बाद वो गुरुद्वारा सामने कवर हो रहा है, और उसके बाद कुछ दिलकश सुना रहा है।
हमने चेंज करी। थोड़ा टेढ़ा करके ना बाहर नू केबल उतार के। अब मैं फ़ोन से वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन मेरे फ़ोन का रिजल्ट भी आप देख रहे होंगे। 4K पे 60 फ्रेम पर सेकंड मिल रहे हैं मुझे यहाँ पे, क्योंकि मेरे पास है OnePlus 7। I think it will be the final blow and लास्ट टाइम जब मैंने रिकॉर्डिंग की थी तो ये जो फायरवर्क है, जो ये जोइंट वाला, ये जो स्प्रेड होकर नीचे की तरफ आ रही है जिसकी फायर्स, तो ये फाइनल ब्लोज होते थे इसके। आई एम रिकॉर्डिंग कंटिन्यूसली फ्रॉम आई क्रॉस सील मोड़ ननकाना साहब। वहाँ से मैंने क्रेन चलाना स्टार्ट की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं बैकअप प्लान अपने 2 लेके आया था क्रेन में बैटरी के, और एक तो मुझे सिक्योरिटी इश्यूज़ की वजह से अपना बैग किसी दोस्त के पास रखवाना पड़ा, और ये एक बैटरी चेंज कर रहा है वो मेरा लड़का, और वो भी चेंज कर, और ये फायरवर्क कंप्लीट हो जाए इसके बाद मैं आपको गुरुद्वारा की थोड़ी सी फुटेज दिखाऊंगा, हाउ द गुरुद्वारा इज़ बीइंग लुक्ड ऑन 550th एनुअल सेलिब्रेशन ऑफ बाबा गुरु नानक देव जी। एंड वी आर रिज्यूम ऑन आवर कैमरा। मेरा सिस्टर जो है इस वक्त रिकॉर्डिंग कर रहा है अपने कैमरे के ऊपर, लेकिन मैं जो है वो कंटिन्यूसली फ़ोन पे लगा हुआ, और मेरे फ़ोन में एक बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी है, इसमें जायरो इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन है, जिसकी वजह से मुझे क्रेन यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है, और मैं हैंडी वीडियो कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, इस वक्त आप फायरवर्क को एंजॉय करें, और ये कंटिन्यूसली फायर्स होना स्टार्ट हो गए हैं। मैं तो रहा गार्ड इधर आ, फोन पे आ जरा, रिकॉर्डिंग बंद नहीं करनी। अच्छा ये मुझे पकड़ा, वो मैं पकड़ लूँ। अच्छा तूने इधर हिलना नहीं है यहाँ पे, ठीक है, मैं पीछे जा रहा हूँ।
work has been finally ended, but I have a lot of pain in my shoulders. To the Gurdwara Janamasthan and the beautiful views, and there are lighting views. The pilgrims are getting outside because all the celebration and the festival have been done. So there is a very humor and noise here. So firework particles and are going down on my body these three youngies who helped me out in this firework. The first one is Max, Alishan and Rahman, who is in the civil services. Hello Rahman. Finally, I met with the Babar Bhai. He is my senior in this team vlog. Sir, how can you explain this feeling? It's just wonderful. It's just wonderful event.